करेगी बर्तन तो लिया आंटी ओए आजा आजा बाल्टी लाएगी जब नहीं करना मार रही है हराम को कटिया कितनी जोर से मम्मी मैं धार काट नहीं करूं भैंस तो सुन रही है अब मैं की कराऊं उसी बाल्टी लगी है मेरी वाली हाँ तो बाल्टी पे जाना दूसरी तो देखो फाइनली भैंस मेरी पसंद चुकी है और भैंस का कोई पता नहीं किस दिन दूध देती है और किस दिन नहीं देती। जिस दिन उसका मन करता है वो दे देती है और जिस दिन उसका मन नहीं करता वो नहीं देती। तो आज कटरा लगा लिया है तो चलो निकाल लेती हूँ मैं धार। और कटरा मैंने बांध दिया। मम्मी मेरी बाल्टी ले गई, मैं बाल्टी लाई थी, मम्मी एक बाल्टी लाई, मैं भी एक ही बाल्टी लाई। तो चलो मम्मी लाने वाली देखो मम्मी जल्दी जल्दी ला रही चल चुका है। तो चलो निकालते हैं धार। देखिए अपनी मर्जी से पसंद थी तो ये डोका मांगेगी और जब हम पसमाएंगे ना तो कूद कर साफ जाएगी। तो चलो देखो आज हम मुट्ठी से धान निकाल लेंगे, वैसे मैं कभी निकालूंगी। और चलो आज धान निकालूंगी। देखो ऐसा करके अपना मुट्ठी ऐसा मोड़ लो ना तो आराम से निकल जाता है। ऐसे करके ऐसे आराम से निकल जाती है धान। ऐसे करके
देखिए फ़ोन भी गिरा हो तो मेरा आए जा रही है, रुक आए जा रही है। और ये दूध दिया है मेरी भैंस ने। फाइनली भैंस की धार निकाल ली है और इधर छूट गया काम। और मैं दूध निकाल रही थी और डॉक्टर साहब आए थे और भैंस इतनी तेज छोड़ कर भाजी है, मतलब बची गया दूध, नहीं सारा दूध खुआती, डर गई थी वो। तो चलो कोई नहीं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय।